बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जाहिद आटा सर्वस बहावलपुर तो। हाँ जी दोस्तों, की हाल है जी? ठीक है दोस्तों, अज तुहानूं असीं दसांगे कि मोटरसाइकिल के इंजन दे विच शर की आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है ते बड़ी खौफनाक आवाज़ आ ते कस्टमर आवाज़ सुन के बड़ा परेशान आ ते और मोटरसाइकिल के फ्रंट के उत्तों लीकिंग हो रही है और काफ़ी सारी हैड भी काफ़ी सारा मोबाइल नाल गंदा होया पिया वा। ये लीकिंग बंद करने का मुकम्मल तरीका दसांगे और इंजन दे विच जिहड़ी शर की आवाज़ आउंदी आ ਉਹ आवाज़ ਨੂੰ खत्म करने का मुकम्मल तरीका दसांगे और ये अंदर की मसला वा, किस वजह तो आवाज़ होंदी है, ये मुकम्मल असीं अज तुहानूं दसांगे। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना और सबसक्राइब करना। दोस्तों हुण चलदे हैं वीडियो की तरफ, तुहानूं दिखाउने आ कि इहदे च फॉल्ट की आ। सब तो पहलों असीं इहनूं स्टार्ट करदे हां, स्टार्ट करके तुहानूं दिखाउने आ कि इहदे च आवाज़ किस तरह की आ। हाँ जी दोस्तों, ये देखो गड्डी असीं स्टार्ट की, हुण तुहानूं इहदी आवाज़ सुणदे आ। देखो ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ ਆ मोटरसाइकिल ਦੀ इंजन ਦੀ, बहुत गंदी शर की आवाज़ आ रही है। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ मैगनेट कवर और खोल के देखते हैं ये टैमिंग चैन च प्ले है की आ, टैमिंग चैन खराब आ। जे अगर खराब आ तो असी वो किहड़ी कंपनी की पानी ये भी तुहानूं दिखावांगे। तो वीडियो अच्छे लगे लाइक करना, शेयर करना और सबसक्राइब करना और अपनी दुआवां सानूं याद रखना। हुण तुहानूं दिखाउने आ खोल के। हाँ जी दोस्तों, असी ये मैगनेट कवर भी खोल लिया था ते गोल प्लेट भी असी इसकी खोल ली आ। ते हुण असी इहदा ना ये प्ले तुहानूं चेक कराउने आ। देखो बहुत ज़्यादा प्ले आ टैमिंग चैन च, जिहदी वजह तो बहुत ज़्यादा प्ले होने की वजह तो ये आवाज़ कर रही है, शर की आवाज़ आ रही है। दोस्तों ये देखो कितनी ज़्यादा प्ले आ। हुण असी इहदी टैमिंग चैन खोलांगे, खोल के इहदी टैमिंग चैन नूं चेंज करांगे ते ये भी दसांगे किहड़ी कंपनी की पाउणी चाहीदी टैमिंग चैन। सब तो जबरदस्त जिहड़ी कंपनी की चलदी तुहानूं वो भी दिखावांगे। ते हुण खोलदे आ, तुहानूं दिखाउने आ किस तरीके नाल असीं इहनूं खोलना। हाँ जी दोस्तों, असीं इहदी ना टैमिंग चैन दे जिहड़े गरारी दे बोल्ड आ वो असीं 8 नंबर दे वो खोल लए आ। हुण असीं इहदा मैगनेट खोलांगे ते मैगनेट खोल के फिर असीं मैगनेट प्लेट खोल के तुहानूं इहदी टैमिंग चैन चेक कराउने आ। हाँ जी हाँ जी दोस्तों, ये देखो तुहाडे सामने हुण असीं मोटी बीट दे नाल इहनूं खोल रहे हैं ते नीचे 4 मूंह दा पेच ਉਹਨੂੰ भी ਅਸੀਂ मोटी बीट ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ पेचकस ਦੇ ਨਾਲ खोल रहे हैं इस तरीके ਦੇ ਨਾਲ। हाँ जी दोस्तों, ये ਅਸੀਂ एक मूंह ਦੇ पेचकस ਦੇ ਨਾਲ प्लेट ਨੂੰ ਅਸੀਂ खोल रहे हैं इस तरीके ਦੇ ਨਾਲ। ਤੇ प्लेट खोलਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਾਂਗੇ। ਇਹ ਟੈਮਿੰਗ ਚੈਨ ਦੀ ਹਾਲਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਇਹਦੀ किस तरीके ਦੇ ਨਾਲ ਟੈਮਿੰਗ ਚੈਨ ਦੀ ਹਾਲਤ ਹੋਈ ਪਈ ਆ। 14 नंबर का नैट नीचे टैमिंग चैन एडजस्टर का असी पंप का नीचे वाला नैट खोलांगे। स्प्रिंग नूं चेक करांगे अच्छे तरीके नाल, स्प्रिंग भी ठीक है और पंप भी चेक करांगे। इहदा पंप खराब होया पिया वा, पंप भी चेंज करांगे रसी इहदा। ते हुण टैमिंग चैन असी इहदी बाहर कढ के तुहानूं दिखाउने आ। रूले वाला बोल्ड खोलते हैं, खोल के फिर टैमिंग चैन तुहानूं दिखाउने आ। बहुत हाँ जी दोस्तों, ये देखो टैमिंग चैन है, पहलों भी ये जापानी टैमिंग चैन पाई सी ते हुण आवाज़ कर गई है। तो हुण नवीं असीं इहदे च जिहड़ी टैमिंग चैन पा रहे हैं वो भी तुहानूं दिखाउने आ। इहदे च असीं DID की जापानी टैमिंग चैन पा रहे हैं ते इहदी क्वालिटी बड़ी जबरदस्त आ, चलदी बड़ी जबरदस्त आ ते बहुत आला किस्म की टैमिंग चैन आ। सब तो जबरदस्त टैमिंग चैन यही आ। ते बाकी तुहानूं हुण असीं इहदे खोल के भी दिखाउने आ। ये टैमिंग चैन DID की ये रूले आ टैमिंग चैन दे, इन्हां दी रबड़ बड़ी जबरदस्त आ और जल्दी खराब नहीं होंदे ये। ते दोस्तों हुण असीं ये फिटिंग करके तुहानूं दिखाउने आ।
हाँ जी दोस्तों, इस तरीके ਦੇ ਨਾਲ ਟੈਮਿਕ ਚੈਨ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫਿਟਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ। मोटरसाइकिल का इंजन काफ़ी गर्म आ, जिसकी वजह तो थोड़ी जी मुश्किलात हो रही है। ये छोटे वाला रूला या बड़े वाला रूला, चलो सब तो असं बड़े वाला रूले ਨੂੰ ਫਿਟਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ। ਫਿਟਿੰਗ करना बहुत ही आसान है। थोड़ा जिहा इंजन गर्म होने की वजह तो थोड़ी जी प्रॉब्लम हो रही है। हाँ जी दोस्तों, ये देखो ਵੱਡੇ ਵਾਲਾ ਰੂਲਾ ਅਸੀਂ ਫਿੱਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਵਾ ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਛੋਟੇ ਵਾਲਾ ਰੂਲਾ ਉਹਨੂੰ ਫਿਟਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਇਹ ਛੋਟੇ ਵਾਲਾ ਟੈਮਿਕ ਚੈਨ ਵਾਲਾ ਰੂਲਾ ਲਾ ਦਿੱਤਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਲੇਟ ਨੂੰ ਫਿੱਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹ ਪੰਪ ਜਿਹੜਾ ਕਰਾਉਨ ਲਿਖਾਉਣ ਦਾ ਸੀ ਇਹ ਲਿਆ ਵਾ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਦੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਆ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਹੁਣ ਫਿਟਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹਦਾ ਕਰਾਉਨ ਲਿਖਾਉਣ ਦਾ ਪੰਪ ਇਹਦਾ ਜੈਨੂਇਨ ਹੀ, ਇਹਦਾ ਸਪਰਿੰਗ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਟ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣਾ, ਇਹਦਾ ਜੈਨੂਇਨ ਹੀ ਸਪਰਿੰਗ ਨੂੰ ਪਾਉਣਾ ਵਾ ਤੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ 14 ਨੰਬਰ ਦੇ ਨੈਟ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਟਾਈਟ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਇਹ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਦੇਖੋ ਬਿਲਕੁਲ ਆਸਾਨ ਤਰੀਕਾ ਵਾ ਟਾਈਟ ਕਰਕੇ। ਇਹ ਅਸੀਂ ਪੰਪ ਨੂੰ ਟਾਈਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਵਾ ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੀ ਕੋਇਲ ਵਾਲੀ ਪਲੇਟ ਆ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫਿਟਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਫਿਟਿੰਗ ਲੈਦਰ ਪਲੇਟ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬਿਠਾ ਦਿੱਤਾ ਬਰਾਬਰ ਤੇ ਹਾਂਜੀ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਦੇਖੋ गोल प्लेट ਨੂੰ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਟਾਈਟ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਟਾਈਟ ਕਰਕੇ ਮੈਗਨੇਟ ਕਵਰ ਲਾਉਣਾ ਵਾ। ਇਹ ਗੋਲ ਪਲੇਟ ਟਾਈਟ ਕਰਨੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਬਟਾਂ ਨੂੰ ਓਕੇ ਸੈਟਿੰਗ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਸੈਟਿੰਗ ਕਰਕੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਗਨੇਟ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰਕੇ ਤੇ ਮੈਗਨੇਟ ਫਿਟਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ। मैगनेट की वाशर रखनी है, रख के ते बोल्ट लाना वा। बोल्ट नूं टाइट करांगे। हाँ जी दोस्तों ये देखो टैमिक चैन इधरों टी ते निशान आ, बिल्कुल टी ते निशान आ, इधरों बिल्कुल निशान टैमिक चैन बिल्कुल ओके है। इस तरीके नाल टैमिक चैन सैट करनी है ते टैमिक चैन सैट करने तो बाद असी इहदे जिहड़े 8 नंबर के बोल्ट आ वो बोल्टां नूं असी लावांगे। दो ये बोल्ट आ, ये देखो थोड़े सामने इस तरीके 8 नंबर के बोल्ट टाइट करांगा। टैमिक लाजमी बिल्कुल ओके होनी चाहिए है। टैमिक अगर बिल्कुल सही ना हो तो गड्डी स्टार्टिंग मिसिंग करेगी, गड्डी नहीं सही खड़ेगी। तो इनू बोल्ट अच्छे तरीके से हम टाइट कर रहे हैं। तो दोस्तों ये देखो इस तरीके अच्छे तरीके टाइट करने तो बाद असी यदि गोल प्लेट का जैम बिल्कुल ठीक है तो इस तरीके असी फिटिंग करांगे, टाइट करांगे। तो गोल प्लेट लाने तो बाद फिर असी तुहानूं स्टार्ट करके भी दिखाने। हाँ हाँ जी दोस्तों बिल्कुल ओके आ। तो गड्डी स्टार्ट करके हम तुहानूं आवाज़ भी सुनाती, आवाज़ बिल्कुल हुण ठीक आ, बेआवाज़ आ, कोई किसी तरह की कोई टेंशन नहीं हो। तो लेकिन असी ये नीचे जो पंप होंगे टैमिक चैन का वो हवा भी कढ़ दी आ। तो हुण आवाज़ बिल्कुल ओके आ। पंप च लाजमी हवा कढ़िया करो। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना और सबसक्राइब करना। हुण असी तो पहलों तुहानूं ये भी दिखाने आ जिहड़ी लीकिंग होंदी है, टैबलेट कवर खोलांगे, टैबलेट कवर उपर नीचे खोल के ये जिहड़े टैबलेट कवर के रिंग आ उन्होंने नवे पावांगे, वो भी दिखाने तुहानूं किद्दां पाउणे आ। हाँ जी दोस्तों ये देखो असी इहदा टैबलेट कवर दोनों खोल ले, दोनों के रिंग असी चेंज करांगे। ते रिंग दोनों खराब सी, दोनों के रिंग चेंज करके ते ये वाले रिंग असी इन्हां च पावांगे, पा के ते फिर दोबारा फिटिंग करांगे, टाइट कर दांगे इंशाअल्लाह। टैबलेट कवर दे उत्तों हैड दे उत्तों जिहड़ी लीकिंग हुंदी सी बिल्कुल बंद हो जाएगी। ते हुण तुहानूं रिंग कड्ढण दा तरीका भी दस हो रही है।
ਹਾਂਜੀ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਦੋਨੋਂ ਰਿੰਗਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੱਢ ਲਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਨਵੇਂ ਰਿੰਗ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਪਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅੱਛੇ ਵਾਲੇ ਜਾਪਾਨੀ ਰਿੰਗ ਲਏ ਆ ਅਸੀਂ ਤੇ ਦੋਨਾਂ ਰਿੰਗਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਇਹ ਵਾਪਸੀ ਅਸੀਂ ਫੈਬਰਿਕ ਕਵਰ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਟਾਈਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਫੈਬਰਿਕ ਕਵਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲਾ ਦਾਂਗੇ। ਵਿੱਚ ਵਾਲਾ ਵੀ ਫੈਬਰਿਕ ਕਵਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲਾ ਦਾਂਗੇ। ਉੱਤੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਟਾਈਟ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना और अपनी दुआओं की याद रखना। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।